आवाज नहीं आ रही थी इसकी? नशे में थे क्या जो आवाज नहीं आ रही थी तुम्हें? अस्सलाम वालेकुम। आज 8 मई और शेड में मैं अभी पहुंचा हूँ सक्कर एक्सप्रेस की पावर निकालने के लिए। रास्ते में बड़ी गर्मी थी, पैदल ही आया हूँ घर से, तो पसीने आ गए। तो अभी हमारी पावर 3 नंबर पे प्लेस होती है यहाँ पे, मगर नज़र नहीं आ रही। 52 वाली पावर नज़र आ रही है सामने। 2 नंबर पे भी पावर खड़ी है, शायद हमारी पावर 2 नंबर पे प्लेस कर दी इन्होंने आज। वही हमारे कुतुबुद्दीन साहब हैं ये, और हम दोनों साथ ही भर्ती हुए थे। फिर ये इधर रिलीफ ट्रेन पे आ गया। अब ये रिलीफ ट्रेन के हमले के साथ होता है, मैं इधर रनिंग फील्ड में आ गया। तो मैं यार शेड में आज 52 वाली पावर है, लाइन से खड़ी हुई है। तीनों पावर एक साथ है, 3 पावर ये है, एक पावर वो सामने 3 नंबर पर खड़ी है। तो आज हमारी पावर जो खड़ी की है वो है 1 नंबर पे। हमारी पावर अभी स्टार्ट नहीं हुई है, अभी इनको कहते हैं कि स्टार्ट करवाएं इसको। तो भाई अपनी अपीयरेंस वगैरह कर दी, अब जा रहा हूँ इंजन दोनों स्टार्ट करें। इंजन स्टार्ट कर दिया ये इन्होंने, आने से पहले इंजन स्टार्ट कर दिया। मैंने तो कहा था कि मैं अपने सामने स्टार्ट करवाऊँगा, चलो कर दिया तो है। शिफ्ट वालों ने तो इंजन चेक करके अपनी तरफ से ओके कर दिया, मगर मुझे खुद भी चेक करना है। ये चेक करने के लिए पहले ग्लव्स वगैरह पहन लेते ताकि आसानी से चेक करना है। इसका फ्यूल चेक करने के लिए ये इंजन है। इसका एसी बंद पड़ा हुआ है, अभी मैं इसका एसी ऑन करता हूँ। ये इसका एसी का बटन फुल हाई पे चला दिया। ये पावर ओके सर, ओके पावर आप चेक कर सकते हैं अपनी तसल्ली से। कंप्यूटर सिस्टम लगा हुआ है। ये हमारे शिफ्ट वाले भाई हैं, कह रहे हैं इंजन हमारी तरफ से ओके, मगर मेरी भी जिम्मेदारी है कि मैं भी इसको चेक करके फिर यहाँ से निकालूँ। तो अभी चेक करता हूँ। आपको प्रेशर बता दूँ, प्रेशर चेक करें। हाँ, सबसे पहले हम इसके, जब भी हम आते हैं तो पहले अमूमन ऐसे ही होता है, जब बैग रखने आते हैं तो गैप के अंदर आके सारे इसके जो प्रेशर वगैरह होते हैं वो हम इसको चेक करते हैं कि प्रेशर वगैरह सारे इसके सही है या नहीं सही है। तो हम आके इसके प्रेशर वगैरह चेक कर लेते हैं। चमका दे यार आज शीशे। अब सारा इंजन चेक कर लिया। अब जा रहा हूँ मैं स्टेशन के लिए, फिर वहाँ से सक्कर के लिए। इसके मैं कागज़ भूल गया था, जैसे मोटरसाइकिल के कागज़ होते, कार के कागज़ होते, तो इंजन के भी कागज़ होते। वो मैं एमडी फार्म होता है वो लेना भूल गया था, वो लेके अभी वापस आ गया। लगा दो ये देखो, ये आवाज नहीं आ रही थी। तुम्हें आवाज नहीं आ रही थी इसकी? नशे में थे क्या जो आवाज नहीं आ रही थी तुम्हें? थोड़ी से चलें तो ये 2 लड़के ट्रैक के बीच में बैठे हुए थे। हमने विस्लिंग करी फिर भी नहीं रिस्पॉन्स कर रहे थे। ये तो खाली इंजन था तो हमने रोक लिया फ़ौरन। अगर ट्रेन होती तो इतनी जल्दी नहीं रुकती और ये इनके ऊपर से चढ़ जाती। ड्राइवर साहब आ गए, छुट्टियों पे गए थे हैदराबाद 3 दिन के लिए। आज वापस आए दोबारा। अभी हम कल जाएंगे दोबारा कोर्ट में हाजिरी देने, फिर इंशाल्लाह दोबारा जुम्मे को आएंगे सक्कर एक्सप्रेस। जुम्मे वाले दिन जाएंगे सक्कर एक्सप्रेस लेके जखमाबाद। तो सेंटर को अभी हमने चार्ज दिया, तो वो भी सेंड करेंगे। कम से कम उनको आधा घंटा या घंटा लगेगा उनको सेंड कंप्लीट करने में। तो हाँ, अच्छा हमारी वो अभी आधे से पौना घंटा लगेगा शेंट कंप्लीट करने में।
ड्राइवर साहब मुझे लेके जा रहे हैं बाहर कुछ खिलाने पिलाने के लिए। भाई ये ड्राइवर साहब पता नहीं कौन सी गलियों में ले आए हैं, सांस फूल गया इनका भी या मेरा भी। कौन सी भूल भुलैया की गलियों में ले आए हैं सक्खर की। कौन सा एरिया कहलाता है ये? चांद मस्जिद के पास। ये है चांद मस्जिद। अभी शरबत पीने आ गए हम आलू बुखारे का इधर घंटा घर पे। शरबत पीने ड्राइवर साहब ने अभी शरबत पिलाया है, सक्खर का मशहूर है आलू बुखारे इमली का शरबत। कभी भी सक्खर घंटा घर पे आए तो ये शरबत ज़रूर पीना। 40 रुपये का गिलास है। तो भाई अभी सक्खर के स्टेशन पे हम पहुंच गए हैं बिल्कुल करीब। ये देखिए सक्खर का स्टेशन। कुछ सामान लेने आ गया था मैं बाहर स्टेशन से, ड्राइवर साहब भी मेरे स्टेशन पर ही मौजूद है। तो ये है सक्खर स्टेशन के बाहर के साइड, रिजर्वेशन वगैरह यहीं से होती है। सक्खर एक्सप्रेस भी आ रही है, राइट टाइम पहुंच रही है सक्खर स्टेशन पर।